كلا والله ما جعل لك ذلك إلا أن تخرج من ملتنا وتدين بغير ديننا، وما أظنك إلا كذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زینب ادب نواز بھی ہے اور ادیب بھی، زینب گل فسردہ بھی ہے عندلیب بھی، زینب بلا نصیب بھی ہے خوش نصیب بھی، زینب ہے شہزادی بظاہر غریب بھی، زینب طبیب روح و ضمیر عوام ہے، زینب خطیب منبر خیر الانام ہے. معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک اثرات انقلاب جناب زینب سلام اللہ علیہا. ثانی زارا جناب زینب سلام اللہ علیہا نے جس طرز کو اختیار کیا، اس نے بنی امیہ کو اس قابل نہ چھوڑا کہ وہ اپنے فاسد مقصد میں کامیاب ہو سکتے. ان کی گفتگو نے لوگوں کی آنکھیں کھول دیں، ان کو اس قدر بیدار کیا کہ بنی امیہ کے ظالم حکمرانوں کو کے اندر اس سکت نہ رہی کہ وہ اپنی آرزوؤں کو عملی جامہ پہنا سکیں. لوگوں پر بالکل واضح ہو گیا کہ یزید کون ہے اور کس نسل خاندان سے اس کا تعلق ہے. عوام جو کہ اس کے بارے میں حسن ظن رکھتی تھی، ان کے بدلے میں انہیں یہ یقین ہو گیا کہ یہ لوگ دین اسلام سے خارج ہو چکے ہیں. ثانی زہرا نے جو اپنے خطبات اور اپنی تقاریر سے جو انقلاب پیدا کیا، جو عوام میں انقلاب پیدا کیا، خصوصاً شام کے لوگوں میں جو انقلاب پیدا ہوا، جو بیداری آئی، وہ سمجھ گئے کہ یہ جو معظمہ، جو خواتین قافلہ ہیں، جو بچے زنجیروں توق و زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں، یہ کس پاسارت الحسین کی آوازیں بلند ہونے لگیں، دشمنان آل رسول کے مظالم کے خلاف آوازیں اٹھنے لگیں، یہ سب کچھ جناب زینب سلام اللہ علیہا کا کمال تھا. مہکا گئی جو اپنے چمن کی کلی کلی، جس نے حسینیت کو سجایا گلی گلی، کانٹوں بھرے سفر میں جہاں تک چلی چلی، لیکن سکھا گئی ہے جہاں کو علی علی. اسلام بچ گیا یہ اسی کا کمال تھا، ورنہ خدا کے دین کا تعارف محال تھا. ناظرین، آج کے اس ٹاپک کی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے آئیے میں تعارف کراؤں. میرے ساتھ موجود ہیں محترمہ سیدہ فرت حسین صاحبہ اور آج کی ہماری مہمان محترمہ رضیہ سہدی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے گفتگو کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، اور سب سے پہلا پوائنٹ جو ہم دیکھتے ہیں کہ انقلاب جناب زینب کے حوالے سے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جناب کی سید شہدا امام حسین علیہ السلام اور خاندان رسول کا جو دشمن تھا، وہ کسی حد تک احمق اور دیوانہ ہو گیا تھا، اور اس کا جو بھی وہ ارادہ یا اپنی عقلانہ سوچ جو تھی، وہ اس کے اندر سے صحیح ارادہ یا عقلانہ سوچ اس کے اندر سے ختم ہو گئی تھی، مگر کیونکہ اس کا نفس حاوی آگے ہو گیا تھا، اور وہ سوچ رہا تھا اس کہ جو بھی وہ قدم اٹھا رہا ہے وہ اصل میں فتح و کامرانی کی طرف ہے، لیکن دراصل میں وہی قدم جو تھا، وہی سچویشن جو ہے، وہ اس کی تباہی و بربادی کا سبب بنی. تو میں چاہوں گی کہ پہلے اگر آپ اس پہ روشنی، اس پوائنٹ کے حوالے سے تھوڑی سی وضاحت فرما دیں، تو پھر ہم اپنی گفتگو کو مزید آگے لے کر چلتے ہیں. جی نبیلہ بہن، آپ کی خدمت میں اور آج کی جو ہماری مہمان ہیں اور تمام ناظرین کی خدمت میں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جس موضوع کے حوالے سے گفتگو کرنا مقصود ہے کہ اثرات انقلاب جناب زینب سلام اللہ علیہ،
इसके ऊपर रोशनी डालने की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि ये असरात ही हैं कि जो फ़ी ज़माना हमारी रहनुमाई कर सकते हैं। और चूँकि आज भी ज़माना जो है वो माशरा उन्हीं हालात से दो चार है, और वही ज़ुल्मतें, वही तारीकियाँ, वही जहालत और वही शैतानी फ़िक्र आज भी बहुत एक्टिव है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम जनाब ज़ैनब की मूवमेंट से और उनके इनकलाब से रहनुमाई हासिल करें, ताकि जिस खुशुसलूबी के साथ, जिस कामयाबी के साथ हमारी बीवी ने उन सिचुएशन का, उन हालात का मुकाबला किया और अल्लाह सुबहाना ताला ने उनकी मदद की और उनको एक उनका जो रेवोल्यूशन था, इनकलाब था, एक कामयाब इनकलाब कि जिसका अहाता उस सिर्फ ही उस वो महदूद उस वक्त के लिए नहीं था, बल्कि क़यामत तक के आने वाले ज़माने पर उनका फतह और उनका इनकलाब के असरात जो हैं वो आज भी मौजूद हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है अल्लाह सुब्हानहु ताला की कि हमें इन अफराद के फ़िक्र से, इन अफराद के जो इकदामात और जो इनका किरदार है उससे रहनुमाई हासिल करनी चाहिए और अपनी इसलाह करनी चाहिए। तो बिल्कुल आपने बजा फरमाया कि यजीद ने जिन कहना चाहिए बर्बरियत का इजहार किया और जो उसका रवैया था जुल्म की इंतहा कर दी जिसने, तो उसकी वजह यह थी कि वो नफ्स का असीर था। अगर हम देखें कि यजीद ने क्यों ऐसा किया, उसका वजह ये थी कि उसने मकसद हयात को बजाय इसके कि अल्लाह की इताअत को अपना मकसद हयात बनाता, उसने नफ्स की इताअत को अपना मकसद हयात बनाया। तो जब इंसान मरकज से अपने आप को दूर करता है तो फिर वो सिवाय तारीकी और गुमराही के और कुछ भी नहीं है। जैसे कि हदीस रसूल में भी है, हम इस हदीस की अहमियत और उसकी अफादियत को नहीं समझते कि इन्नी तारकुम फिकुम सकलैन किताब अल्लाह व इतरती। अगर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बान मुबारक से ये कलमात अदा कर रहे हैं तो यानी ये बहुत ही पुरमायनी कलमात हैं और जो कि हमारी ज़िंदगी की रहनुमाई के लिए बहुत मददगार हैं। क्या फरमाते हैं कि दो चीज़ें तुम्हारे दरमियान छोड़ जाए, किताब और दूसरे मेरी इतरत, इन दोनों का दामन थामे रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। यजीद पूरी दुनिया जानती है कि वो गुमराह था। रीज़न क्या है? ना किताब और ना अहले बैत अथार, यानी कि ये देखिए ना, इसमें दोनों को ले कर चलना है। तो उसने ना तो कुरान की इफ़त और कुरान की हुर्मत का पास रखा और ना अहले बैत की इफ़त और हुर्मत का पास रखा, यानी कि उसने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म की नाफरमानी की, जिसकी वजह से वो इतनी जलालत और इतना हैवानियत पर उतर आया। क्योंकि अगर वो इन रसूल की इस हदीस पर अमल करता तो कभी भी नफ्स का असीर ना होता, और जब इंसान नफ्स का असीर होता है तो उसकी अक्ल माउफ हो जाती है। अल्लाह सुब्हानहु ताला भी इरशाद फरमाता है ना कि हम उसकी अक्ल को उससे जो है वो उससे महरूम कर देते हैं। रीज़न क्या है? ये नहीं कि अल्लाह महरूम करता है, यानी कि वो उस सिचुएशन में अपने आप को डालता है कि जिसमें अक्ल होते हुए भी वो अक्ल का इस्तेमाल नहीं कर पाता, अक्ल पे पर्दा पड़ जाता है। तो अब इसके हवाले से ज़ाहिर है, जब अक्ल पे पर्दा पड़ जाएगा तो हक व बातिल की तमीज़ इंसान में ख़त्म हो जाती है। फिर जो उसका नफ्स जिस तरफ उसका रुख मोड़ देता है वो बस उसकी इताअत में लग जाता है। और यही काम यजीद ने भी किया कि नफ्स की असीरी यानी अपने आप को शैतान के सुपुर्द कर देना, और जब इंसान अपने आप को शैतान के सुपुर्द कर देता है तो फिर जाहिर है फिर उसका अंजाम जो है वो यही होता है कि फिर वो हक की मार्फत नहीं रखता है और बातिल को हक समझकर वो उस पर ईमान यकीन रखते हैं। आप देखिए ना क्या कॉन्फिडेंस उसके यजीद के ऊपर कि जो उसकी फिक्र है वो समझता है कि यही राइट वे है, यही हक है, यही सदाकत है, यही हक का रास्ता है। तो किस तरीके से वो उसके ऊपर गामजन है और लोगों के एहसास दिलाने पर भी बेदारी नहीं हो रही है। आप ये देखिए कि ये अजाब शदीद की वो
अलामत है, वो कैफियत है कि जहाँ पर रहनुमाई के तमाम बाब बंद हो जाते हैं। अल्लाह ना करे कि कलमा गो मुसलमान ऐसी सिचुएशन को फेस करें कि जहाँ पर तमाम दर रहमत और दर हिदायत उसके ऊपर बंद हो जाए। बिल्कुल, आपने बजा फरमाया। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 178 में परवरदिगार इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग कुफर और बेदीनी के मैदान में कदम रखते हैं और हम के जो मोहलत हमने उन्हें दी है वो समझते हैं कि ये उनके लिए फ़ायदेमंद है, मगर असल में ये हमने मोहलत इसलिए उन्हें दी है कि वो अपने गुनाहों में मज़ीद इजाफा कर लें ताकि फिर उनके लिए वो जलील और रुस्वा हो और उनके लिए अजाब जो है उन्हें मुहैया होगा। तो ये अगर आप इस पे भी, इसी पे अगर आप, मैं चाहूँगी बल्कि आपको के थोड़ी सी इसी पे अगर आप रोशनी डालें कि परवरदिगार इसमें इरशाद फरमा रहे हैं कि हमने असल में वो समझते हैं कि हर काम जो हमारे फ़ायदे के मुताबिक हो रहा है और हमें इसमें फतह हो रही है, इसी तरह यजीद की सोच थी। और यही आयत को जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने खुतबे में कोट करके यजीद को कहा था कि जो तुम कुफर और बेदीनी के मैदान में जो तुमने कदम रखा है, तुम समझते हो ये तो अल्लाह ने तुम्हें मोहलत दी और तुम समझते हो कि तुम्हारे लिए इसमें फ़ायदा है। तो इसमें कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जब बिल्कुल खुला छोड़ देता है इंसान को, अकेला छोड़ देता है, तो ये भी एक बहुत बड़ी बदकिस्मती या एक बहुत बड़ा अजाब है कि किसी को अल्लाह सुब्हानहू ताला अकेला छोड़ दे और फिर वो गुनाह पे गुनाह मजीद करता रहे और फिर ये कितना गुनाह में वो इन्वॉल्व हो जाए इतना ज़्यादा कि उसमें राह फरार उसको नज़र ना आए। तो जी थोड़ा सा मैं चाहूँगी कि इसको आज कल के मुनासिबत की तरह थोड़ा सा आप अगर लिंक कर दें कि हम लोग भी खुदा ना करें, खुदा ना करें ज़रा सी हमारी वो क्या कहते हैं कि थोड़ी सी भी अगर हम कंसंट्रेशन हमारी लूज़ हो तो हम इस चीज़ में इन्वॉल्व हो सकते हैं, खुदा ना करे, तो हमें एहतियात की ज़रूरत है। जी मैं चाहूँगी कि इस पे थोड़ी सी अगर आप जी, इसके लिए मैं इतना अर्ज़ करूँगी कि इमाम हुसैन का जो मिशन था और जो टास्क अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको दी थी, तो उनको इल्म था कि कैसे कैसे हालात और कैसे कैसे लोगों से वास्ता होगा और दीन हक की बका के लिए किन किन अफराद की ज़रूरत है कि जो इस दीन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो जो हालात और सिचुएशन थे तो उसमें यह था कि ना क़ुरान की अज़मत और उसकी हुरमत का ख्याल था, उसको गलत इंटरप्रेट किया जा रहा था ना, गलत उसके तावीलें की जा रही थी और आयात क़ुरानी को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था बजाय इसके कि जो पैगाम उसमें है अपने मकासद को उस तरफ कर देते, यानी कि क़ुरान के मकसद को अपना मकसद बनाते। ये किया उस ज़माने के अफराद ने, ना अहल अफराद ने, कि क़ुरान की आयात को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। तो इमाम हुसैन वाकिफ थे कि मेरी शहादत के बाद ऐसे अफराद की ज़रूरत पड़ेगी कि जो, क्योंकि ये एक मुसलसल जिहाद था ना, सिर्फ इमाम हुसैन की शहादत से ये जिहाद ख़त्म नहीं हुआ, ये कंटिन्यूस जिहाद था। और इमाम हुसैन की शहादत के बाद जिस जिहाद को जनाब ज़ैनब और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फ़ेस किया है वो और ज़्यादा मुश्किल तरीन, क्योंकि वो जो जिहाद था वो नफ्स की इसलाह के लिए जो जनाब ज़ैनब ने लोगों की फ़िक्रों को बेदार करने की कोशिश की। तो उसके हवाले से ऐसे अफराद का इंतखाब ज़रूरी था कि जो कि उस मार्के में सीना सिपर हो के दुश्मन की फ़िक्र के मुकाबले में हक़ की आवाज़ को बुलंद करें और उनकी ज़बान में तासीर हो और लोगों पर उसका इम्पेक्ट पॉजिटिव हो, उसके लिए जनाब ज़ैनब का इंतखाब किया। अब ये लोग नहीं समझते थे कि इमाम हुसैन ने जनाब ज़ैनब का क्यों इंतखाब किया, जबकि इमाम ने बताया कि किस सिचुएशन को हमें फ़ेस करना है। तो लोगों ने यही कहा कि जब आप ऐसे मार्के के लिए हिजरत फरमा रहे हैं तो बीवी बच्चों को और घर की औरतों को ले जाने की ज़रूरत क्या है कि सानिया ज़हरा जो हैं वो इसमें जाएं। तो इमाम, ज़ाहिर है कि इमाम के निगाह में जो मकसद था उसके लिए लोगों की उस सख्त अक्ल व शऊर इतना नहीं था कि इमाम उसको एक्सप्लेन करते। बहरहाल इमाम ने जनाब ज़ैनब का इंतखाब इसीलिए किया
कि जनाब ज़ैनब, जैसे कि हमने कल उनके हवाले से गुफ्तगू हुई थी, आलिमा गैर मुअल्लिमा, जिसको क़ुरान पे वो अबूर हासिल था कि कोई भी दुनिया की ताकत जनाब ज़ैनब की मौजूदगी में कलाम इलाही को ग़लत इंटरप्रेट नहीं कर सकती। तो ये इंतखाब इमाम हुसैन था जनाब ज़ैनब के हवाले से। और जनाब ज़ैनब ने, जैसे कि अभी आपने बेहतरीन आयत की रहनुमाई फरमाई है, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 178, कि जिसमें जनाब ज़ैनब ने यजीद के उस जुमले का जवाब इस आयत की रोशनी में दिया, जब उसने ये कहा कि देखा अल्लाह ने तुम्हारा क्या अंजाम किया, तुम्हें किस मंजिल पर पहुंचा दिया। तो जनाब ज़ैनब ने फरमाया कि तुम अपने अमल को अल्लाह से मंसूब कर रहे हो, तुम क्या, तुम्हारी हैसियत क्या, तुम्हारा किरदार क्या, तुम्हारा मकाम क्या, तुम अपने अमल को, अपने नाकर्दा, अपने मतलब के गुनाहों को तुम अल्लाह की तरफ निस्बत दे रहे हो, अल्लाह की तरफ मुंतकिल कर रहे हो। तो फिर आपने सूरह आले इमरान की इस आयत को कि ए यजीद, तू ये इस बात पे फ़ख्र कर रहा है कि तूने ज़ाहरी एतबार से हमारे लिए ज़मीन को तंग कर दिया, हमारे अहले खाना को, हमारे घर के अफराद को तूने कत्ल कर दिया, और हमको रसन बस्ता तूने ये दरबार में जलील कर रहा है, तू समझ रहा है कि तू कामयाब हो गया और इस अमल को तू अल्लाह से मंसूब कर रहा है, हालांकि तू नहीं जानता कि अल्लाह सुबहानहु ताला सूरह इमरान में किस तरह मुखातिब हो रहा है ऐसे अफराद से। वला यहसबुनल्लदीना कफरू अन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम, कि ये लोग ये ख्याल ना करें कि हमने जो इनको मोहलत दी है तो ये कोई अमल खैर कर रहे हैं जो हमने इनको मोहलत दी है, बल्कि हमने इनको मोहलत क्यों दी है, वअन्नमा नुमली लहुम लियसदादु इस्मन, हमने मोहलत इसलिए दी है कि ये अपने गुनाहों की, अपनी पस्ती की इंतहा पर पहुंच जाएं। वलाहुम अज़ाबुम मुहीन, फिर देखना कि इनके लिए कितना शदीद अज़ाब जो है और रुस्वाई इनका मुकद्दर है। तो किस तरीके से आप देखिए कि जनाब ज़ैनब ने किस तरीके से क़ुरान की आयात की बेहतरीन तावील पेश की और बेहतरीन मतालिब पेश किए और इंसानी फ़िक्र को बेदार करने की कोशिश की। बिल्कुल बेशक जी। नाज़रीन, हम एक छोटी सी ब्रेक की तरफ चलते हैं, इंशाल्लाह मिलते हैं ब्रेक के बाद। कल्ला वल्लाह मा जुइल लक ज़ालिक इल्ला अन तखरुज मिन मिल्लतिना وتدين بغير ديننا وما أظنك إلا كذلك جعل لك ذلك إلا أن تخرج من ملتنا وتدين بغير ديننا وما أظنك إلا كذلك नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, वेलकम बैक। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक असरात इनकलाब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, और इसी के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू की तरफ वापस चलें, हमारी जो फ़ोन लाइंस हैं वो ओपन हैं और टेलीफोन नंबर स्क्रीन पर आ रहा है। आप हमारे साथ ज़रूर हमारे प्रोग्राम में शिरकत फरमाएँ, हमें बहुत खुशी होगी कि आप भी अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर करें, और उसके साथ साथ आप हमें
ईमेल भी कर सकते हैं, और ईमेल एड्रेस जो है वो भी स्क्रीन पर आ रहा है, feedback@hidayat.tv। जी रज़िया बहन, आपकी तरफ आते हुए मैं इसी जो हम ब्रेक पे जाने से पहले जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे थे, जिस पॉइंट पर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने जो दरबार यजीद में खुतबा दिया था उसमें सूरह आले इमरान कि आयत नंबर 178 का रेफरेंस दिया, उसी हवाले से हम डिस्कस कर रहे थे। और बड़ी अच्छी तरह मोहतरमा फ़र्ज़ साहिबा ने हमारी रहनुमा फरमाई, लेकिन एक आपसे भी मैं इस पर थोड़ा सा आपकी ओपिनियन चाहूँगी कि क्या आप समझती हैं कि जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हमारी रहनुमाई कर रही हैं इस पैगाम के ज़रिए, क्या हमने उस मकसद को क्या हम अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई किया, या जो हमें नेमात अल्लाह सुबहाना ताला हमें दे रहा है, क्या हम समझते हैं कि वो नेमात हमें हम उसका शुक्र अदा कर रहे हैं और उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, या क्या हम समझते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन नेमात को हम वैल्यू नहीं कर रहे, और हमें कहीं ये तो नहीं है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने हमें अकेला छोड़ दिया हो, तो आप क्या इस हवाले से कहेंगे? ऐसे बख़ैर फरहत बहन ने माशाल्लाह बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया है, मगर मैं यही कहूँगी कि हमें भी अपना मुहासबा करना चाहिए है, क्योंकि हमें ये देखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें बेहिसाब नेमतें दे रहा है, तो हमें अपने हमारे अंदर कोई गुरूर नहीं हो, हम अपना दूसरों के साथ शेयर करें कि नेमतों को कि भाई अल्लाह का शुक्र अदा करें, इस तरह ये नहीं है कि सारी नेमतें हम अपने ऊपर ही खर्च कर रहे हैं, तो कहीं खुदा ना खास्ता कहीं यजीदी फ़िक्र ना हम में पैदा हो जाए कि जैसे यजीद को सारी नेमतें मिलती रहीं वो समझता रहा कि बस मैं बहुत अफजल नाउज़ुबिल्लाह हो गया हूँ, तो वो चीज़ हम लोगों में नहीं अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है, मगर फिर भी हमें वक्तन फ़ावक्तन मुहासबा करते रहना चाहिए और ख़ुदा से नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए कि भाई हमारे किरदार में हमारे फ़िक्र में शहज़ादी ज़ैनब का मॉरल जो है वो हमारे अंदर होना चाहिए कि जैसे उन्होंने हर हर मकाम पे शुक्र किया नेमतों का कि अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें इतने अच्छे ख़ानदान में पैदा किया, उसकी नेमतों हमें भी वही चाहिए ताकि कि वो हमसे कोई गलती ना हो जाए, नेमतों की शुक्र करते रहना चाहिए, दूसरों का ख्याल करना चाहिए, अपने नेमतों में शेयर करना चाहिए, जिस जो अल्लाह का हुक्म है हम अगर वो कर रहे हैं तो हम ठीक है, अगर हम ये सब चीज़ें नहीं कर रहे तो फिर हमें मुहासबे की अपना कैरेक्टर को देखने की फिक्र करने की ज़रूरत है कि हमसे कहाँ गलती हो गई है, और जब तक सांस है हमें वक्त से पहले अपनी तौबा करनी चाहिए कि इससे पहले के तौबा। बिल्कुल आपने सही फरमाया कि हर वक्त हमें अपना मुहासबा करते रहना चाहिए, को चाहे हम नॉर्मल ज़िंदगी भी गुजार रहे हो, तो मैं समझती हूँ कि अपने मुहासबा वक्तन फवक्तन ज़रूर करते रहना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए सबसे बेहतर जो है मॉरल वो एक शहज़ादी फ़ातिमा ज़हरा हैं, उसके बाद सानिया ज़हरा हैं, अगर हम पूरा फॉलो करेंगे तो फिर हमें कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी क्योंकि हम भी इंसान हैं तो हमें अपना वक्तन फ़ावक्तन अपना खुद ही चेक करना चाहिए, मुहासबा करना चाहिए। बिल्कुल बड़ा अच्छा पॉइंट आपने और कहा, और बस ये दुआ करते रहना चाहिए, मेरे ख्याल में तो ये दुआ भी हमारे लिए ज़रूरी है कि परवरदगार हमें कभी अकेला ना छोड़ दे, क्योंकि ये एक मैं समझती हूँ कि हमने अपनी दुआ का हिस्सा बनाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी दुआ है, हम इसको शायद मामूली समझें लेकिन खुदा ना करे अगर अल्लाह सुभान व तआला कहीं अकेला छोड़ दे, तो फिर वो होता है ना कि इंसान फिर हमारी दुनिया भी ख़राब आखरत भी ख़राब। जी मोहतरमा फ़र्ज़ साहिबा, वापस अपनी उसी पॉइंट की तरफ के इनकलाब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के जो असरात थे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि जब जो इनकलाब का आगाज़ किया, जो तहरीक का आगाज़ करबला के दो हिस्से, एक जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फ़तह किया, दूसरा जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा फ़तह करने के लिए चली, तो उसमें हम देखते हैं कि जहाँ पर पहले तो हम ये देखेंगे कि जो जो सिचुएशंस, जो जो इवेंट्स, जो दुश्मन ने समझा कि ये मेरी फतह और कामरानी का बाइस है, जो भी कदम उसने उठाया और वो उल्टा कदम, वो जो भी उसका सिचुएशन थी वो वापस पलट कर उसके ऊपर उसकी तबाही और बर्बादी का बाइस बनी, तो कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं जहाँ पे कि हमें मिलता है कि दुश्मन ने
बहुत बड़ी हमाकतें की, वो समझ रहा था कि उसके उसने ये बड़े सोच समझ के कदम उठा रहा है और इससे जो एक उसका इरादा था या जो उसकी सोच थी या जिसके लिए उसने ये सारा कदम उठाया था वो उसकी तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है, उसके कामयाबी की तरफ। लेकिन सबसे पहला पॉइंट उसमें हम देखते हैं कि जो हमाकतें दुश्मन ने की, सबसे पहला कि उसने उसके अंदर गुरूर और तकब्बुर का पैदा होना। और हम देखते हैं कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उनके अहलोयाल और अंसार को जब शहीद कर चुका तो बहुत गुरूर और तकब्बुर में एक फताह का जो अंसर था उसके अंदर नज़र आने लगा कि जैसे उन्होंने न जाने किस तरह से नाज़ुबिल्ला कितनी बड़ी फतह हासिल कर ली है। और उसका दूसरा पहलू हम देखते हैं गुरूर और तकब्बुर का कि उसके ऑन टॉप ऑफ दैट कि जब असीरा ने करबला को कूफा में ले जा रहे थे तो उसके लिए कूफा के बाज़ारों को सजाया गया और एक आम तातील कर दी कि तमाम दुकानें तमाम बाज़ार बंद कर दिए जाएँ, जिसका अंजाम ये हुआ कि वो तमाम लोग अगर दुकानें खुली रहती या जो जो काम पे लोग होते वो अपने काम में मसरूफ़ रहते तो एक और बात ही, लेकिन तमाम मजमा पस्त और शरीफ हर तरह का लोग वो वहाँ बाज़ारों में जमा हो गए। और जब वो वहाँ जमा हो गए तो वो एक्चुअली इनके लिए जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के लिए एक ब्लेसिंग थी कि वहाँ पे इतने मजमे में उन्होंने एक ही वक्त में इतने मजमे में सब लोगों को एक ही दफ़ा में उनके सबके ज़मीरों को बेदार किया और सबको रियलाइज़ कराया कि वो किस क्या उन्होंने गलतियाँ की हैं और अब क्यों वो और क्या सिचुएशन है और अपना तारुफ कराया कि हम लोग कौन हैं। मैं चाहूँगी कि इस पर आप थोड़ी सी रोशनी डालिए कि ये किस तरह से ये कदम जो था उनका वापस पलट कर उनके ऊपर पड़ा। बेशक देखें, यजीद ने आले रसूल से टक्कर नहीं ली, अल्लाह से टक्कर ली। चूँकि ये आले रसूल अल्लाह के नुमाइंदे थे तो नेचुरली अब अल्लाह से डायरेक्ट तो टक्कर नहीं, तो जो नुमाइंदे थे अल्लाह सुबहाना ताला ने जिस ख़ानदान का इंतखाब किया था हिदायत के लिए और रहनुमाई के लिए, तो उन्होंने उनके ज़रिए से अल्लाह से टक्कर ली। और बज़ाहिर वो ये समझ रहे थे कि वो इतनी पावर रखते हैं, इतना उनके पास पावर है कि वो बहुत ही आसानी से फतह कर लेंगे और अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। मगर ये भूल जाता है इंसान के अल्लाह सुपर पावर है और शैतान सुपर पावर नहीं है। शैतान वो पावर है कि जब तुम्हारे पास वो वक्त आता है कि तुम्हारे लिए कोई राह फरार नहीं है तो शैतान भी तुम्हारा साथ छोड़ के चला जाता है। मगर जो हकीकी सुपर पावर है वो हर मंजिल पर, अगर तुमने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है तो वो हर मंजिल और मकाम पर कहीं भी तुमको तन्हा नहीं छोड़ता। अल्लाह कभी अपने मुती और फरमा बरदार बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता। मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी अल्लाह जो है उसकी सपोर्ट होती है और यही वजह है कि उस अल्लाह सुब्हानहु व तआला की सपोर्ट और उसकी ताकत ही के बलबूते पर जो उसके मुती और फरमा बरदार बंदे हैं वो मुश्किल से मुश्किल वक्त पे भी उनके अंदर सबात कदमी होती है, ये हमको नज़र आता है। जहाँ पर कदमों में सबात नहीं है, समझ जाओ कि पसे पुश्त अल्लाह की जो उसको है वो मदद नहीं है बल्कि वो दुनियावी मखलूक खुदा की मदद है जो कि पायदार नहीं होती है। एक तो ये हमें वाज होता है इन हालात में, और दूसरे बहुत बेहतरीन ज़ाहिर है कि फिर जब शैतान साजिशें करता है तो अल्लाह सुबहाना ताला की प्लानिंग जो है वो ज़ाहिर उस पर हावी आएगी ना। अल्लाह सुबहाना ताला जो कायनात का खल्क करने वाला है उसके मनसूबा और उसकी प्लानिंग और उसके इरादों के मुकाबले में तो किसी का इरादा या किसी की प्लानिंग और साजिश कोई हैसियत और वक़्त नहीं रखती है। तो जिस जिस तरीके को उसने इस आले रसूल की और दीन हक की तजलील का ज़रिया बनाया, अल्लाह सुबहाना ताला ने उसी तरीके को उसी ज़रिए को दीन हक की फतह का जो है वो राह बना दी, दीन हक की फतह की। तो आप ये देखिए कि ये क्या हुआ कि वो समझ रहा था कि मैं तजलील कर रहा हूँ, अगर कि वो खामोशी से ये शहीद कर देता इमाम को और
जनाब ज़ैनब और आले रसूल की तजलील और तशहीर बाज़ारों और वो ना करते तो हो सकता है कि उसकी ये साजिश जो है वो किसी हद तक पोशीदा रहती, लोगों में बेदारी नहीं होती और लोग जो हैं उस पर लानत मलामत नहीं करते। मगर उसकी अपनी ही प्लानिंग उसके जो है के लिए नुकसानदेह साबित हुई और किस तरीके से उन लोगों ने यजीद के ऊपर लानत मलामत की है, इब्ने ज़ियाद पे लानत मलामत की है और फिर वो एक ऐसे नासे के मुंतज़िर हुए कि जो आए और हमें इस इन जालिम और जाबिर बादशाहों से निजात दिला दे। ये फिक्र किसने पैदा की? बेशक हमारे साथ कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी तीनों बहनों को, बहनों में महामदरी लंदन से बोल रहा हूँ सिस्टर। जी जी। हेलो। जी जी फरमाइए। जी हाँ बहन, आपका प्रोग्राम मैं सुनता रहता हूँ, माशाल्लाह बहुत हमें नॉलेज मिलता है। मोस्टली मेरी आवाज आ रही बहन आपको? जी बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज। तो मेरी आवाज मुझे ही गूंज के मेरे ही फोन से मुझे वापस आ रही, शायद मैंने कहा कि कोई प्रॉब्लम ना हो। जी फरमाइए भाई। जी हाँ जी, पहली बात तो यह है कि एक छोटी सी बात करूंगा, फिर मैं यही जो अभी मेरी बहन बता रही थी यजीद के मतलब उसके मतलब मैं कुछ कहूंगा। अभी आपके प्रोग्राम से पहले एक एड चलती है, लेकिन इतनी बड़ी बात नहीं है, और वो एड यही है कि वो उसमें हाय शाम का है, तो वो यजीद सामने खड़ा है और उसमें बताया जा रहा है कि बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम वो दरबार में खड़ी हैं, वो उससे मुखातब हैं। तो सिर्फ छोटी सी गलती है उसमें, यह है कि वो जो दिखा रहे हैं कि बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने उनका लेफ्ट हैंड दिखा रहे हैं, लेकिन एक बात याद रखें कि बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने अपना राइट हैंड बुलंद किया था और शहादत की उंगली से उसको मुखातब किया था, क्योंकि ये मुसलमानों की जो है मुखातब होना जो होता है मिंबरे रसूल से, और जब भी किसी बातुल कुफ्र से वो मुखातब हो रहे हैं तो वो राइट हैंड और शहादत की उंगली को वो यूज़ करते हैं। तो कोई बात नहीं, इतनी बड़ी बात नहीं है, ये मामला हल हो सकता है वो जो दिखा रहे हैं। तो दूसरी बात यह है कि मेरी बहन ने कहा था कि यजीद मरकज से हट गया था निकाल दें, है लगा दें था की जगह के ऊपर, क्योंकि यजीद आज भी है और यजीद अपने नए रूप बदलता है। वो मैंने एक छोटा सा शेर पढ़ दूंगा तो उसमें आपको समझ आ जाएगी कि ये जो अभी हमारे ईरान के साथ जो तल्लुकात हो रहे हैं, जो अभी आज ही वो वजीर खारजा गया हुआ है, पाकिस्तान में गया हुआ है, तो ये है कि देख अपना देखो यजीद आया, देखो नए रूप में, रह गुजारों की जलती हुई धूप में, फिर नक्श होंटों पे हो गई तिशनगी, फिर वही करबला, फिर वही। तो ये यजीद है, ये रूप चेंज किया है इसने, तो इसको मेरी बहनों आपने इसको पॉइंट आउट करना है, आपकी जिम्मेदारी है, और इससे बच के, ये नहीं मैं कह रहा कि इसको किक आउट कर दो, ये इसकी बात ना सुनो, सुनो जरूर इसकी बात, देखो, लेकिन इसकी चाल के ऊपर नजर रखनी है आपने। तो ये आपकी बहुत बड़ी ड्यूटी है, तो यही बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम का पैगाम था और यही आपकी ड्यूटी है कि इस यजीद की चाल को जो ना वो ना बोले, क्योंकि यजीद था नहीं, यजीद है, और इसके लिए आपको तैयार होना पड़ेगा। जज़ाकुम अल्लाह खैर मेरी बहन टाइम देने का। बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। जी अच्छे पॉइंट्स की तरफ आपने तवज्जो कराई है, हम इंशाल्लाह अपने अभी इसको डिस्कस करेंगे आपके इस पॉइंट को भी इंशाल्लाह। जी दूसरा जो हमाकत जो दुश्मन ने की वो ये है कि पहली हमाकत जो की तो उससे ये कि तमाम दुश्मन जो अहले कूफा थे उनको इस बात का पता चल गया कि ये आले रसूल हैं। जब वो ये जान गए तो उनकी ज़मीर जब बेदार हो गए और उसके बाद फिर जो भी स्टेप लिया उसने, इब्ने ज़ियाद ने लिया या यजीद ने लिया, वो मेरा ख़्याल है कि उसकी वजह से वो और वो कहते हैं ना वो तबाही की तरफ जाता रहा, क्योंकि दूसरा स्टेप जब उसने लिया तो कहते हैं कि उसने दरबारे इब्ने ज़ियाद में, जब इब्ने ज़ियाद ने सरे अख्तर से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहरे पे अपनी छड़ी के साथ बेहुरमती की, तो उस वक्त भी कहते हैं कि आम लोग जो थे उस वक्त मौजूद थे, वो लोग भी उनके दिल जो थे वो उस वक्त हैरान हो रहे थे कि ये आले रसूल हैं और ये किस तरह की ज़्यादतियाँ कर रहे हैं इनके साथ। और उसके बाद एक तो ये सेकंड पॉइंट था, तीसरा पॉइंट ये था कि उनको उसने जिस कैद खाने में रखा वो कहते हैं खंडरात की तरह का एक खंडर
थे और उस तरह का कैद खाना था और ऊपर से छत भी नहीं थी, तो ये तमाम चीज़ें जो थी वो लोग देख रहे थे कि ज़्यादती पे ज़्यादती, ज़्यादती और ज़ुल्म पे ज़ुल्म इनके साथ हो रहा है और ये आले रसूल हैं, और उसकी वजह से भी उनकी दिलों में जो नफ़रत थी वो बढ़ती गई फिर. तो जो जनाब ज़ैनब अपना काम कर रही थी, इनकलाब का जो पैगाम देना चाह रही थी, वो उसकी वजह से उनके ज़ाहिर ज़हन पे और ज़्यादा उसका असर हुआ कि ये कितने बेबस और बेचारगी में हैं लोग, लेकिन उसके बावजूद कितनी हिम्मत वाले हैं कि इस्लाम पैगाम इस्लाम को किस तरह से फैला रहे हैं. बेशक नबीला बहन, जो भी उसकी अपनी चालें और साजिशें ख़ुद उसके अगेंस्ट हो गई, यानी ये हाल हो गया कि जिस जिस तरीके से उसने तजलील करनी चाही उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी उन लोगों को, उनकी तशहीर में, उनकी रुस्वा करने में पूरी ताकत सर्फ कर दी. मगर जाहिर है अल्लाह सुबहाना व ताला ने जो कुदरत और ताकत अहले बैत अथार को अता की है कि जिनकी ठोकरों में ज़मीन के ख़जानों को रख दिया है, मगर इख्तियार होते हुए देखिए अहले बैत अथार कि अगर वो अल्लाह सुबहाना व ताला से अजाब के लिए रुजू करती तो एक जुमला मेरी बीबी का काफ़ी था. दलील क्या है? दलील ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने रुख्सत आखिर में जनाब ज़ैनब से फरमाया था, ए बहन ज़ैनब, जैसे भी हालात हो पैकरे सब्र बनना, ज़बान से बददुआ ना करना. उनका ये जुमला इस बात की दलील है कि जनाब ज़ैनब की ज़बान में वो कुदरत और ताकत थी कि अगर उनकी ज़बान से उस वक़्त अल्लाह की बारगाह में अज़ाब इलाही की तलब होती तो यकीन कि ये आने वाहिद में तमाम जालिमों का ख़ात्मा हो जाता. मगर यहाँ पे मकसद बहुत अजीम था. यहाँ पर मकसद क्या था? यहाँ मकसद ये था कि लोगों को हक और बातिल की तमीज़ कराने के लिए, देखिए दोनों ज़िदों का होना मौजूद है, बेशक है ना, हक नहीं समझा जा सकता उस वक़्त तक जब तक के बातिल रूबरू ना हो, है ना, मज़लूम नहीं समझा जा सकता उस सख्त तक कि जब तक जालिम रूबरू ना हो. तो इसलिए ज़रूरी था कि लोगों के अंदर हक शनासी पैदा हो, राह हक उनको नज़र आ जाए. इसलिए इमाम हुसैन ने फरमाया कि बहन ज़ैनब बद्दुआ ना करना. तो यजीद ने रियलाइज़ नहीं किया कि इस बीबी के पास क्या ताकत है. ताकत होते हुए मेरी बीवी ने उस ताकत का इस्तेमाल नहीं किया, मगर अल्लाह सुबहाना व ताला ने किस तरीके से जनाब ज़ैनब को फतह और कामरानी अता की है. बेशक इसके लिए मेरी बीवी की बड़ी अजीम कुर्बानी है. हम लोगों को दर्क करना चाहिए, हम लोगों को रियलाइज़ करना चाहिए कि जनाब ज़ैनब ने कुदरत रखते हुए उस तजलील को कबूल किया, है ना, उस तशहीर को कबूल किया. किस लिए? फ़कत और फ़कत हमारे लिए, ताकि हम जो हैं वो अपनी इस्लाह कर सकें, हमारे अंदर यजीदी फ़िक्र नहीं हो, हमारे अंदर यजीदी सोच ना हो, हमारे किरदारों में यजीदी किरदार ना हो. इसके लिए मेरी बीबी ने इतनी बड़ी और इतनी अजीम कुर्बानी दी है. बेशक. और उसके बाद उन्होंने जो रास्ता कूफे से शाम का इख्तियार किया वो भी उस रास्ते को इख्तियार किया कि जिस जो जहाँ पे दुश्मन ने आबादियों का रास्ता था और जहाँ पे दुश्मनान ने अहले बैत बहुत ज़्यादा मौजूद थे, और उन्होंने अपनी इस सोच के साथ कि यहाँ पे इनकी ज़्यादा से ज़्यादा तशहीर होगी, लेकिन फिर वही हुआ कि हर जगह पर उनको पैगाम इस्लाम जो है पहुँचाने का मौका मिल गया, इस्लाम की तबलीग होती रही. और दुश्मन ये जानता भी नहीं था कि ये वो आले रसूल हैं कि जिनकी एक एक बच्चा और बड़ा जो है वो उसके अंदर ये सलाहियत है कि वो फसी और बलीग तकरीर कर सकते हैं और इस्लाम का पैगाम पहुंचाने में की वो सलाहियत रखते हैं. और उस और एक पॉइंट यहाँ पे ये क्लियर करती जाऊँ कि जब काफिला करबला से चलकर कूफा पहुंचा तो कहते हैं कूफे में शायद कुछ दिन, कुछ रवायात के मुताबिक 7 दिन है मकाम किया या ठहरा. उस दौरान में कहते हैं कि जो उनके साथ उनके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अंसार की जो ख़वातीन थी असहाब की, काफ़ी लोग अपने कबीलों के
वो क्या सिफारिश की वजह से उनको रिहा करा कर ले गए थे। तो जब कूफा से शाम की तरफ काफिला चला है तो इस वक्त सिर्फ आले रसूल रह गए थे, बेशक। तो ये तमाम मजालम जो हैं, सख्तियाँ जो हैं, ये सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा आले उन्होंने आले रसूल ने सही हैं। तो इसलिए उनकी ये चाल भी जो है ये भी नाकाम हुई। और हर शहर से जब वो गुजरते थे और जाते ही लोग, क्योंकि जैसे ही काफिला दाखिल होता था हर किसी को ये इंटरेस्ट होता था ये पूछने के लिए कि ये कौन है। और जब जैसे ही वो इमाम सज्जाद की तरफ बढ़ते थे पूछने के लिए, तो जब इमाम बताते थे कि हम आले रसूल हैं, तो सब कदमों पे गिर जाते थे कि हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। और किसी जगह पे तो हमें ये भी मिलता है कि कुछ शहरों में तो लोगों ने इनके ऊपर यजीदी फौज पे हमला भी किया। बेशक बेशक। नबीला बहन, जो आप ये देखिए कि जो ये कारवान करबला से रवाना हुआ, और जैसा कि अभी आपने फरमाया कि मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा इनकी तजलील हो और शहर शहर दहशत यजीद की, और ये भी एक रीज़न था कि ऐसी दहशत यजीद की लोगों के दिलों में बैठ जाए कि उनके अंदर ये ताकत और ये हिम्मत ही ख़त्म हो जाए कि वो यजीद के अगेंस्ट कोई अपनी राय को कायम कर सके। तो ये एक जालिम और जाबिर का ये रवैया होता है अपनी हुकूमत के इस्तेहकाम देने के लिए और मजबूत करने के लिए। आप देखिए माजी में यजीद से पहले के भी हुक्मरानों ने दहशत के ज़रिए से लोगों को ये इस बात पर कायल किया कि हमारी खिलाफत को कबूल किया जाए। तो ये एक तरीका था, वही यजीद ने भी उस तरीके को इख्तियार किया और इस्तेमाल किया। तो ये असल ये भी मकसद था, एक तो तजलील और दूसरे दहशत, कि जो इस यजीद ने आले रसूल के साथ ये किया तो हमारी क्या वक़्त और हमारी क्या हैसियत होगी। ये एक बी प्लानिंग उसमें शामिल थी। फिर आप देखिए कि जिस जिस शहर में गए और वहाँ पर उन्होंने जहाँ पर दुश्मनाने अहले बैत थे उन्होंने वहाँ पे भी संगबारी भी की है और तौहीन भी की है आले रसूल की। और कुछ इलाके ऐसे थे कि जहाँ लोग मुहिबाने अहले बैत भी थे और फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन की गुफ्तगू और जनाब ज़ैनब की गुफ्तगू से मुतासिर होकर बहुत से लोग उन्होंने अपनी फ़िक्र को बदला भी। ये भी मौजज़ा था कि अपनी इस्लाह भी की और उनको हक नज़र आया और उन्होंने कहा बेशक ये ऐसे पाक चेहरे हैं कि जो है जिनके तकरीम करनी चाहिए, जिनकी इज़्ज़त करनी चाहिए, यही वो ख़ानदान है कि जिसकी वजह से आज हम मुकर्रम हैं और मगो कहलाते हैं। तो बीबी ने जहाँ जहाँ लोगों के अंदर बेदारी पैदा नहीं हुई और वो यजीदी फिक्र रखते थे, बीबी ने उनके लिए क्या कहा कि तुम इसी जगह इसी मकाम पर रहो उस वक्त तक कि जब तक अल्लाह तुम्हारी रस्सी को दराज किए हुआ है। और जहाँ पर मुहिबाने अहले बैत थे या जिन्होंने अपनी फिक्र को बदला और हिदायत पाली, तो बीवी ने उनके लिए दुआ क्या की कि तुम मुंतशिर हो जाओ, यानी क्या कि तुम दुनिया के कोने कोने पे पहुंच के पैगाम हक दो। मकसद ये था। आप देखिए मेरी बीवी ने किस तरीके से कौन सी हिकमत अमली, आप देखिए अहले बैत अथार की कि क्या हिकमत अमली थी कि उन्होंने कहा कि तुम लोग मुंतशिर हो जाओ, क्योंकि अब ये तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम्हें हक नज़र आ गया, तुम हक पसंद हो, हक का साथ देने वाले हो, लिहाजा बस यहाँ नहीं, अब तुम्हारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है कि इस हक का प्रचार करो, इस हक को दुनिया के कोने कोने पे पहुँचा दो। और ये जनाब ज़ैनब की दुआ है। आज दुनिया का कोई कोना ऐसा नहीं है कि जहाँ आज़ादारी के सलीके से हक का पैगाम जो है उसका प्रचार ना हो रहा हो। बिल्कुल बजा फरमाया जी। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ चलते हैं। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद आपसे मुलाकात होगी, जहाँ पे गुफ्तगू को छोड़ा था वहाँ से इंशाल्लाह उसको कंटिन्यू करेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम असरते इनकलाब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, वो तमाम व्यूज़ जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया, हम आज जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इनकलाब के जो असरात थे उसके हवाले से गुफ्तगू करें। और हमने देखा कि अभी तक के जो
दुश्मन ने जो जो उनके इरादे थे, जो जो सिचुएशंस, जो जो कदम उन्होंने उठाए एज़ ए फतह और कामयाबी के तौर पे, लेकिन वही तमाम वापस उनके ऊपर पलट कर आए और उनकी तबाही और बर्बादी का बायस बने। और मुख्तलिफ पॉइंट्स को हमने डिस्कस किया कि कहाँ कहाँ पे दुश्मन पे हर सिचुएशन जो है दुश्मन पे वापस पलट कर आई बुरी तरह से। और उस आज अपनी ऐसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, हमारा जो टेलीफोन नंबर है वो स्क्रीन पर आ रहे हैं और उसके साथ साथ आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। जी, अब रज़िया बहन आपकी तरफ आते हुए, आप जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो इनकलाब है उसके हवाले से मैं चाहूँगी कि आप अपना इजहार ख्याल फरमाएं। आप क्या समझती हैं कि इससे हमें क्या दर्स लेना चाहिए? जी, सबसे पहले तो मैं कह ज़ैनब की अलमदारी ने चौंका दिया सबको। ज़ालिम ये समझते थे कि अब्बास नहीं है, ज़ालिम यही समझते थे कि ये औरतें हैं, हम कितना जुल्म करें, मगर वो ये नहीं जानते थे कि ये आले रसूल के घराने वाले हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि बीबी ज़ैनब ने जो खुतबे दिए हैं शाम में करबला में, उससे उन्होंने बता दिया, इंसान को बेदार कर दिया कि भाई इमाम हुसैन का मकसद जो था वो उन्होंने अपने खुतबों के ज़रिए फैलाया, पैगाम दिया है। और अगर हम भी उनके खुतबों को पढ़ें तो वो भी आजकल के दौर के लिए भी वो हैं खुतबे, हम उनसे भी मदद कर ले सकते हैं और ज़हनी फिक्र बदल सकते हैं उनके खुतबों से। बिल्कुल, तो देखा जाए तो उन्हीं के खुतबों की ही बदौलत पूरी दुनिया में कोने कोने में फर्श अज़ा बिछाए। बिल्कुल, हर जगह हुसैन हुसैन, हर जगह जुलूस, कहीं जुलूस, कहीं मातम, कहीं मजलिस, ये सब बीबी की कुर्बानियों का और मुश्किलात का फल है जो हमें यहाँ ये अज़ादारी हमें मिली है। हम बहुत खुशकिस्मत हैं और हम लोगों को चाहिए कि हम इसकी हिफाजत करें। जो पैगाम जो वो बीबी ने हमें पैगाम दिया है इतनी कुर्बानियों के बाद, इतनी मशक्क़त, तकलीफ़ें उठाई उन्होंने, तो हमें वो हमारे सामने सब कुछ है, तो हमें चाहिए कि हम उसको दर करने की कोशिश करें। जी, जो पैगाम आज़ादारी में जो आज़ादारी में है उसको समझें और उसको हम आगे बढ़ाएं, उस पर अमल पैरा हो और हम उस पैगाम को आगे बढ़ाएं। बेशक, बिल्कुल, बड़ा अच्छा पॉइंट आपका व्यू पॉइंट। जी, मोहतरमा फैज़ साहिबा आपकी तरफ आते हुए, हम देखते हैं कि जब शाम में ये काफिला आले रसूल का काफ़िला पहुंचा है, और हमने ज़ाहिर अपने पिछले प्रोग्राम्स में भी इस हवाले से बहुत गुफ्तगू की कि वहाँ पे भी जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के खुतबात, इमाम सैयद सज्जाद के खुतबात ने एक बहुत बड़ा इनकलाब पैदा किया हर तरह से। और फिर उसके बाद दुश्मन जो था वो खुद बुखला गया, और हमें मिलता है कि यजीद के हवाले से ये कि उसके ख़ुद अल्फाज हैं कि उसने एक दिन इमाम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहने लगा कि जो कत्ल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हुआ है वो मेरे हुक्म पर नहीं हुआ, वो इब्ने ज़ियाद ने किया, अगर मैं वहाँ मौजूद होता तो मैं उसको ये कत्ल करने ना देता। और जब ये ख़बर इब्ने ज़ियाद तक पहुँची, हमें रिवायात में मिलता है, तो उसने कहा कि ये हुक्म जो था ये यजीद की तरफ से आया था, तो खुदावंद ताला, उसने भी अल्लाह से दुआ करके कह रहे हैं कि खुदावंद ताला इसको इसकी सज़ा दे के उसने अपना जो जुर्म है या जो है वो मुझ पर डाल रहा है। और फिर कहते हैं इसी तरह का मुकालमा हमें इब्ने साद, उम्र साद और इब्ने ज़ियाद में भी मिलता है। तो ये सबसे बड़ी फतह थी कि दुश्मन आपस में ही जो एक थे वो आपस में ही लड़ना शुरू हो गए, झगड़ना शुरू हो गए। बिल्कुल नहीं, आप ये देखिए ना कि ये जो इनकार है यही इस बात की दलील है कि ये ऐसा काम था कि जिसने किया वो भी कबूल नहीं कर रहा। बिल्कुल, आप देखिए ना, ये इतना अजीम गुनाह था, ये इतनी अजीम कहना चाहिए शैतानी काम था कि ख़ुद करने वाले जो हैं वो भी इससे अपने मुंह छुपा रहे हैं। तो जिससे ये बेहतरीन कामयाबी है जनाब ज़ैनब और इमाम सैयद सज्जाद की कि उन्होंने इस तरीके से पैगाम हक दिया कि जो मुनकरीन हक थे वो भी अपने लिए राह फरार, हालांकि ये नहीं है कि वो हक़ पे आ गए, वो हक़ पे नहीं आए,
वो अगर हक पे आ जाते तो एक्सेप्ट करके माफ़ी मांग लेते। आप ये देखिए कि वो हक पे नहीं आए थे, वो अपनी ही गुनाह को दूसरे पे रख के अपनी पर्दापोशी करना चाह रहे थे कि हम जो हैं इस लानत से, इससे दुनिया लोगों के सामने हम जो हैं वो जलील ना हों। अना का मसला देखिए ना, यहाँ पे भी अपनी ज़ात, ये अमल भी जो था अपनी ज़ात के लिए उन्होंने किया कि इनकार किया कि हम, मैं जो हूँ इस गुनाह का मुर्तकिब नहीं हूँ। तो ये ज़ाहिर है उसने ख़ुद अपने चेहरे से नकाब हटा दी है और अपना असली चेहरा दुनिया के सामने पेश कर दिया। अब कितने भी चापलूसी करने वाले, यजीदी फ़िक्र करने वाले, यजीद के गुनाहों पर पर्दा डालने की कोशिश करें, मगर वो पर्दा नहीं डाल सकेंगे क्योंकि यजीद ने ख़ुद अपने गुनाह को लोगों के सामने ज़ाहिर किया है। तो कभी भी इसके गुनाहों पे पर्दा नहीं पड़ सकता है। और जनाब सैयद सज्जाद का दरबार में बुलाना और उनको रिहा करना, और जो हमें रिवायतों में मिलता है और मैं समझती हूँ कि मुस्तनद रिवायतें हैं कि वो यजीद जो है वो अहले हरम को बहुत ज़्यादा अरसा कैद नहीं रख सका। बिल्कुल, क्योंकि जनाब ज़ैनब के खुतबात और इमाम ज़ैनुल आबिदीन की गुफ्तगू, कौन है ये वो अफराद हैं कि जो क़ुरान नातिक हैं, जब ये गुफ्तगू फरमाते हैं तो पत्थर जो है उसके अंदर भी बेदारी पैदा हो जाती है, उसके अंदर मार्फत पैदा हो जाती है, फिर वो दस्ते रसूल पर आकर कलमा तौहीद पढ़ लेता है। ये वो अफराद हैं, ये वो फसाहत व बलागत है, ये वो इल्म लदुन्नी है, ये वो शहर इल्म और बाब इल्म से तमस्सुक रखने वाले अफराद हैं। तो जब इन्हीं ने खुतबात दिए हैं तो कैसे मुमकिन था कि उन खुतबात का असर ना होता? मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम के अंदर बेदारी हुई है और उन्होंने लाना तो मलामत की है। यहूदियों ने जो दरबार यजीद में मौजूद थे, ईसाई जो दरबार यजीद में मौजूद थे, वो कहते हैं कि ए यजीद तूने ये क्या किया? हमें मिलते हैं रोम, सफीर रोम के सफीर रोम से जो वाकया, बिल्कुल, उसने पूछा कि ये किसका सर अकदस है, तो यजीद को कहना पड़ा कि हुसैन इब्न अली का, और फिर उन्होंने नाम पूछा उनकी वालदा का, तो उन्होंने कहा सैयदा फातिमा ज़हरा, और उसने कहा कि वाय हो तुझ पर बेशक कि तू इसकी, इस सर अकदस की हतक कर रहा है और ये आले रसूल हैं। उसने कहा कि मेरा रिश्ता हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से बहुत पुश्तों से, बहुत दूर से जाके मिलता है, और लोग जब मुझसे मिलते हैं तो मेरी कदम खाक को उठाकर अब उसको चूमते हैं, चूमते हैं। और ये तो एक पुश्त से आगे ऊपर ये आले रसूल खुदा से मिलते हैं, उनकी आले हैं, और तू इनकी इस तरह से इनको तजलील कर रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, तो जाहिर है कि वो ऐसे बामायनी और पुरमायनी गुफ्तगू जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन और जनाब ज़ैनब ने फरमाई है, और जो एक रेवोल्यूशन आया है, तो यजीद के अंदर वो कुदरत नहीं थी कि वो उनको साल भर कैद रखता, उसको जो है वो फिर उसको जो है कोई राह फरार नहीं मिली। तो मजबूरन ये भी नहीं है कि उसने रियलाइज़ किया कि इन यहूदियों और ईसाइयों की इस लानत मलामत से उसने रियलाइज़ किया अच्छा ये आले रसूल हैं, हाँ मुझसे गलती होगी, नहीं, इसलिए कि अब उसके पास कोई राह फरार नहीं है सिवाय इसके कि जितना जल्दी मुमकिन हो आले रसूल को यहाँ से रवाना कर दिया जाए, वरना मेरा तख्त व ताज जो है वो मुश्किल में पड़ जाएगा। लिहाजा उसने फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन को बुलाया और इमाम ज़ैनुल आबिदीन से ये कहा कि मैं आप पर फ़ैसला छोड़ता हूँ, आप जो मुनासिब समझें कि आप क्या। तो फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, अब यहाँ देखिए कि जनाब ज़ैनब जो है वो फ़कत एक औरत नहीं है, इस सानिया ज़हरा है जिसका रेवोल्यूशन में बराबर का, जिस तरीके से जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह शरीके कारे रिसालत हैं, इसी तरह जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह शरीके कारे इमामत है। तो आपने फरमाया कि नहीं, मैं पहले अपनी फूफी से मशवरा करूँगा और उसके बाद कोई फ़ैसला करूँगा। और फिर जब जनाब ज़ैनब से मशवरा किया तो मेरी बीवी ने फिर एक और हिकमत अमली, एक और तरीक़ाकार
लोगों की इस्लाह को, और ये इतना अज़ीम तरीका, यकीन कीजिए नबीला बहन, क़यामत तक के आने वाले इंसान अगर जनाब ज़ैनब के इस एहसान को उतारना भी चाहेंगे तो ना उतार सकेंगे। जो आज़ादारी के क़याम के सिलसिले में मेरी बीबी ने जो मतलब के अमल किया है, और आपने फरमाया कि यजीद से कहो कि हमें यहाँ पर एक मकाम, एक घर खाली करके दे कि जहाँ पर हम हक़ बयान करें और अपने शोहदा का, और ये बाकायदा जुमले थे कि अपने शोहदा का मातम करें। तो आज मातम पे उंगलियाँ उठाने वालों, जनाब ज़ैनब ने मातम दारी की अहमियत को बयान किया कि मजलिस एक मुकम्मल पैकेज है कि जिसमें जो है वो अमर बिन मारूफ और नहीं अनी मुल्की के ज़रिए से हिदायत है क़ुरान और अहादीस की रोशनी में, और उसके बाद मातमदारी है कि जिससे हम ये इजहार करते हैं कि हम वो हैं जो इमाम हुसैन के सपोर्टर हैं, और उनके इमाम हुसैन के क़याम का जो मकसद है उस मकसद के हम मुहाफिज हैं। क्योंकि ये जो सीना ज़नी है, ये एक ऐसी लोगों के लिए एक ऐसा इनविटेशन है कि आप देखिए कि बहुत ही पावरफुल जो है इन्विटेशन है, दावत फ़िक्र है सीना ज़नी। तकरीरें बहुत होती हैं, लोग जो हैं डिस्कशन होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, मगर जो इम्पैक्ट सीना ज़नी के ज़रिए से लोगों को जो दावत फ़िक्र मिलती है, मुतवज्जा होने का जो ज़रिया सीना ज़नी, जो एक पावरफुल इम्पैक्ट है तमाम इंसानियत के लिए, वो कोई और ज़रिया नहीं है। बिल्कुल आपने वजह फरमाया। अभी आप जैसे कहा कि यजीद के पास कोई राय फरार नहीं थी और हमने इस पॉइंट को डिस्कस किया, तो अपनी अना का मसला जी, क्या आप समझती हैं कि जो मासूम का कातिल होता है उसे तौबा करने की भी तौफीक हासिल नहीं होती? हर किसी नहीं, बिल्कुल नहीं। और ये जनाब ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ही के जुमलों में हमें इसकी दलील मिलती है कि इमाम ने फरमाया, अल्लाह की रहमत को किस तरीके से आप देखिए कि जिसका पूरा घर लूटा हो, जिसकी तजलील की गई हो, कदम कदम पर जो सर से पांव तक ज़ख्मों से चूर हो, मगर अल्लाह की रहमत पर ऐसा यकीन हो, अल्लाह के बाबे अफू पर, दरे तौबा पर ऐसा यकीन हो कि इमाम ने उस सख़त अपने बाप के कातिल को ये ऑफ़र किया कि अगर तू सिद्क़े दिल से अल्लाह सुबहाना ताला से अपने इस गुनाह का इकरार करके निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ माफ़ी मांग ले, तो मेरा रब ऐसा रहमान और रहीम है कि तुझे माफ़ कर देगा, मगर मैं जानता हूँ कि तू इस हद तक शैतान की ग़ुलामी में और इस हद तक जकड़ा हुआ है कि तू जो है अल्लाह सुब्हानहु व तआला से तौबा इस्तग़फ़ार नहीं करेगा। और यही हुआ कि यजीद जो है बावजूद इस इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी के, उसकी बदनसीबी थी कि उसे नफ्स का इस तरीके से असीर था कि उसको तौफीक नहीं नसीब हुई कि वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला से अपने इस गुनाह की माफ़ी तलब करता। बिल्कुल रज़िया बहन, आपकी तरफ आते हुए आप इस हवाले से कुछ कहना चाहेंगी? जो हम यही पॉइंट अभी डिस्कस कर रहे थे कि मासूम का जो कातिल होता है उसे तौबा करने की भी तौफीक नहीं हासिल होती, उसके दिल में इतनी तारीकी पैदा हो जाती है कि उसको उसके अंदर से जो तौबा करने की ताकत है वो सल्प हो जाती क्योंकि है, क्योंकि वो पूरा अपने नफ्स का और शैतान का असीर हो जाता है। तो बिल्कुल जी हमारे साथ कॉलर हैं, उनको शामिल करते हैं, फिर मैं वापस आपकी तरफ आती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताना चाहेंगे? सैयद आले इमरान मेरा नाम है, मैं मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ। जी जी, ये बहुत अच्छी अभी जो आपका प्रोग्राम देख रहा था, ये साहिबा हैं जी, नाम पता नहीं उनका, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छी तरह मोहतरमा फरद साहिबा जी, जी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के कुर्बानी और उनकी जो जिद्दोजहद, वो एक शेर है कि हदीस इश्क दो बाब अस्त करबला और दमिश्क,
یقی حسین رقم کرد و دیگر زینب. مارکہ کربلا امام حسین علیہ السلام کا وہ اس کا بنیادی مقصد تھا ولایت علی علیہ السلام کی حفاظت, ان کا قیام. اور اسی کے لیے جب یہ فوجی عزیز سے پوچھا گیا, مولا حسین علیہ السلام نے پوچھا کہ تم سب جانتے ہو اور مجھے تم قتل کرنے پہ آمادہ ہو, تم جانتے ہو میں کون ہوں, تو کیا چیز ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ تیرے باپ کی دشمنی ہے, آپ کے جو والد نے ہمیں قتل کیا ہے اور انہوں نے جو اسلام کا نفاذ کیا ہے اس کی دشمنی میں ہم ولایت علی علیہ السلام کے خلاف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم بھی پڑھ رہے ہیں, نمازیں ہم بھی پڑھ رہے ہیں, لیکن ہم ولایت علی علیہ السلام کے خلاف ہیں, اس لیے ہم قتل کرنے کے آمادہ ہیں. اور جناب زینب سلام اللہ علیہ نے شام میں صف عزہ بچھا کے اس ولایت علی علیہ السلام, جناب زینب علیہ السلام زینہ تھے اپنے بابا کی, انہوں نے اس ولایت علی علیہ السلام کے قیام کے لیے عزاداری کا مشہور دیا, اس کو قائم کیا. اور آج تک بہت اچھی بات کی کہ ماتم ایسی چیز ہے, ماتم ایسی ضرب ہے جو کہ عبادت بھی ہے اور بیوی کا انتقام بھی ہے, اسلام کی دعوت بھی ہے اور فوج یزیدیت پہ تماچا بھی ہے. یہ زنجیر زنی, کمہ زنی, یہ سب پاک بی بی کی مراسم عزاداری میں ہیں اور واجب ہیں. اور جو ان کے خلاف فتوے لگانے والے ہیں ولایت علی علیہ السلام کے خلاف اور زنجیر زنی, کمہ زنی, ماتم کے خلاف, وہی اصل میں فوج یزید کا موجودہ چہرہ ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ جی, آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں پیغام جو تھا, پیغام جناب زینب, اس کے اوپر روشنی ڈالی. بہت اچھے نقطے کی طرف انہوں نے بھی توجہ فرمائی. جی جی, واپس تو چراغ شام غریبہ کی روشنی زینب, شریک مقصد شبیر بن گئیں زینب, چلی ہیں مقصد شبیر لے کے کوفہ و شام, ہر ایک محاس پر حیدر نما لگے زینب. بے شک عزائے شاہ کی بانی تو کربلا کی اسیر ہے, پہلی سارے شہیدوں کی ماتمی زینب. غم حسین میں ہی زندگی تمام ہوئی, نہ اپنے اون محمد کو رو سکی زینب. شکستہ لاش پہ بھائی کی آ گئی آخر, اندھیرے بن میں سکینہ کو ڈھونڈتی زینب. ظفر جلا کے چراغ عزائے شبیری, یزیدیت کے دیوں کو بجھا گئی زینب. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. ایک اور پوائنٹ جو میں ابھی سوچ رہی تھی کہ اس سے ہمیں ملتا ہے جو آج کی ہم نے گفتگو کی, کیا آپ سمجھتی ہیں محترمہ فرح صاحبہ کہ جھوٹ جو ہے وہ اس سے ظلم کا اظہار ہوتا ہے, یا جھوٹ جو ہے اس سے وہ انسان ظالم بن جاتا ہے جھوٹ بولنے سے؟ بے شک نبیلہ بہن, جھوٹ کے لیے معصومین ارشاد فرماتے ہیں, حدیث رسول بھی ہے کہ جھوٹ وہ گناہ ہے کہ جس کے ساتھ تمام گناہ منسوب ہے. یعنی جب انسان کے اندر یہ عیب پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ جھوٹ بولنے لگتا ہے, تو پھر جھوٹ اپنے ساتھ جو ہے ایک لشکر لے کے گناہوں کا آتا ہے, کیونکہ پھر انسان جو ہے وہ اس کے اندر سے وہ شرم و حیا اور وہ رفعت اور معرفت ختم ہو جاتی ہے, اللہ کی اطاعت ختم ہو جاتی ہے, اور پھر وہ اس کے بعد وہ گناہ پہ گناہ کیے چلے جاتا ہے. اور اگر آپ دیکھیے کہ جتنے بھی ظالم اور جابر گزرے ہیں, ان کا مین جو گناہ ہے وہ کیا ہے؟ جھوٹ ہے. فرعون نے دعوی خدائی کیا تو یہ کیا ہے تھا؟ جھوٹ پہ مبنی تھا نا. بے شک ہاں, اسی طریقے سے نمرود کو دیکھ لیجیے, اس نے بھی دعوی خدائی کیا, جھوٹ ہے. اس کے بعد آپ جتنے بھی انبیاء و مرسلین کے اگینسٹ جتنے بھی ظالم گزرے ہیں,
उन तमाम का जो है वो क्या है, झूठ है, क्योंकि उन्होंने हक से इनकार किया। हक से इनकार क्या है, झूठ ही है ना इजहार। इंसान जो है वो द्रोह गोई है कि आप हक का इनकार करते हैं, तो फिर आप द्रोह गोए हैं कि आपने हक के इकरार नहीं किया। और इसी तरीके से आप जब आइए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को अगर आप देखिए, तो उसमें भी यही है कि लोगों ने झूठ का सहारा लिया और हक से अपने आप को जो है वो दूर रखा, जिसकी वजह से आप देखिए जुल्म उरूज पे उरूज, यानी जुल्म जो है वो अपने उरूज को पहुंचता रहा। उसके अंदर भी क्या हुआ, एक झूठ को जो है हक बनाने के लिए कितने झूठ और बोलने, आप देख लिए बादे रसूल झूठी हदीसें उस झूठ को कवर करने के लिए, वो तमाम अहादीस जो शान अहले बैत में ज़बान रिसालत से जारी हुई थी उसको नहीं माना, उस पर यकीन नहीं किया, उस पर उसको झूठ करार दिया। उसके मुकाबल की आम गुनाहगार इंसानों ने अपनी ज़बान से हदीसें जारी कर ली तो उसको हक बना लिया। और ऐसे लोगों ने जो अपने आप को बहुत एजुकेटेड और बहुत पढ़ा लिखा कहते हैं, झूठी रिवायतों और झूठी हदीसों का सहारा ला। तो मेन जो आज भी चल रहा है आज तक के दौर में भी, और ये कयामत तक होता रहेगा, क्योंकि अल्लाह ने तो मोहलत दी हुई है ना शैतान को। जब मोहलत दिए तो शैतान जैसे और शैतान के मुतियो फरमाबरदार सबको अल्लाह ने मोहलत दी है, इसलिए कि उरूज पे कर लो, अपने गुनाह इतना कर लो कि दरे अफू तुम्हारे ऊपर से ऐसा बंद हो जाए कि हतमी और मुस्तकलन सब अबदी अजाब तुम्हारा जो है वो मुंतजिर है। तो आप देखिए कि मेन जो गुनाह है वो झूठ है, और फिर उस झूठ को सच जाहिर करने के लिए फिर इंसान लामहदूद गुनाह पे गुनाह करता चला जाता है। और ये तमाम जालिमीन हैं कि जिन्होंने आले रसूल के साथ जुल्म किया, चाहे उमय्यज़ हों चाहे अब्बासीज़ हों, इन सब की हुकूमत की बुनियाद बाद अस रसूल जो हुक्मरानी का सिलसिला जारी हुआ है वो झूठ पर है। चंद दिन के लिए, चंद अरसे के लिए उस साहिब हक को जो इस हुकूमत का हकदार था उसको जो खिलाफत मिली, तो जो झूठ के आदी थे उन्होंने उस खिलाफत को कायम होने नहीं दिया। और किस तरीके से उस खिलाफत हक को नीस्त व नाबूद करने की कोशिश की, और फिर उसके बाद उन्होंने उन तमाम अफराद को कि जिन्होंने भी हक के लिए आवाज़ बुलंद की, और झूठ बोलने वालों ने गुनाहगारों ने उस आवाज़ को हमेशा दबाने की कोशिश की, और आज भी ये है बिल्कुल, मगर हक को छुपा ना सके। मिटाना तो बहुत दूर की बात है, मैं तो कहती हूँ मिटाना बहुत दूर की बात है, हक को जालिमीन छुपा भी ना सके। और आज भी हक अपनी पूरी आबोताब के साथ दुनिया में मौजूद है। आप हक की पावर को देखिए कि झूठ बोलने वाले द्रोह गो से दुनिया भरी हुई है, और हक गो सच्चाई का साथ देने वाले बहुत कम हैं, आटे में नमक के बराबर हैं। मगर आप मुझे बताइए, हक अपनी पूरी आबोताब के साथ आज भी एज इट इज़ उसी तरह रोशन और मुनव्वर है। बेशक बिल्कुल। हम अपने सवालात की तरफ, बल्कि बस एक ही हमारे पास सवाल है जो हमारे मोहम्मद अली भाई लंदन से, उन्होंने किया था कि यजीद के हवाले से जब हम गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने कहा यजीद ज़ालिम था नहीं, यजीद ज़ालिम है, तो ये है का लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा इनके सवाल का जवाब दे दें, और क्योंकि उन्होंने कहा कि यजीद आज भी डिफरेंट रूप में आज भी है, और आज भी उसकी चाल जो है उसी तरह से जारी है मकारी की, तो इसी हवाले से जी मैं उन कॉलर की बहुत मशकूर और ममनून हूँ कि उन्होंने अपना ये फ़र्ज समझा कि मेरी रहनुमाई करें। मगर ये कि वहाँ पे जो लफ्ज़ यजीद को पास्ट टेंस में हमने इस्तेमाल किया, यजीद था, तो ज़ाहिर है कि वो यजीद बिन माविया अब नीस्त व नाबूद है और यजीदी फ़िक्र मौजूद है, मगर यजीद बिन माविया आज नहीं है। यजीदी फ़िक्र जो है आज भी मौजूद है मुख्तलिफ़ नामों के ज़रिए से। वहाँ पर हमने यजीद
जो है वो उसके नाम के ज़रिए से हमने उसको मेंशन किया था। बहरहाल अगर के मैसेज गलत मिल रहा है तो मैं माजरत चाहती हूँ। नहीं, वो थोड़ा सा मेरा ख्याल है वो कहना चाह रहे थे कि ये सोच यानी सोच तो आज भी जिंदा है, आज भी जिंदा है और यजीदी फिक्र आज भी है जी, तो हमें इससे आगाह रहना चाहिए कि उसकी जो मकारियां हैं, उसकी जो चालें हैं, कि वो किस तरह से उसने उस वक्त जो जो भी सिचुएशन के मुताबिक उसने उस वक्त बिहेव किया था या डील किया था, तो वो मकारियां, वो चलाकियां आजकल भी मौजूद हैं। फिक्र यजीद जिंदा है, फिक्र यजीद नाम बदल गए, बिल्कुल। तो हमें फिक्र जो है उस फिक्र से हमें आगाह रहना चाहिए, बिल्कुल के। तो जी, बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा फ़र्ज़ साहिबा, रसिया बहन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आज हमें आपने ज्वाइन किया हमारे प्रोग्राम में, और जज़ाकुमुल्लाह खैर। नाज़रीन, बस प्रोग्राम हमारा इख्तिताम को पहुँचता है और आखिर में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से भी मैं चंद अशआर आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगी। कदम कदम पर चिराग ऐसे जला गई है, अली की बेटी यजीदियत की हर एक साजिश पे छा गई है, अली की बेटी। कहीं भी ईवाने जुल्म तामीर हो सकेगा ना अब जहां में, कहीं भी ईवाने जुल्म तामीर हो सकेगा ना ईवाने हो सकेगा ना अब जहां में, सितम की बुनियाद इस तरह से हिला गई है, अली की बेटी। अजब मसीहा खातून थी कि लफ्ज़ों के कीमिया से, अजब मसीहा खातून थी कि लफ्ज़ों के कीमिया से, हुसैनियत को भी सांस लेना सिखा गई है, अली की बेटी। भटक रहा था दिमागे इंसानियत जहालत की तीरगी में, जन्म के अंधे बशर को रास्ता दिखा गई है, अली की बेटी। नाज़रीन, इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, बस आखिर में दुआ ज़रूर करेंगे कि हम परवरदगार, हम जैसा जो भी पैगाम हमें जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इनकलाब से मिलता है, परवरदगार हम सबको तौफीक दे कि हम उससे सबक हासिल करें, उसे अपने किरदार में अपनाने की कोशिश करें। जो पैगाम जनाब ज़ैनब हमारे लिए छोड़ गई हैं और जैसा वो चाहती हैं कि हम उनके मुताबिक पैगाम इस्लाम को दुनिया तक फैलाएं, परवरदगार हमें तौफीक दे कि हम उस तरह से उस पर अमल करते रहें, इलाही आमीन। और परवरदगार हमारे वक्त के इमाम के सहूर में ताजील फरमाए और हमारा शुमार उनके अंसार और मददगारों में हो जाए, इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाम को पहुंचा।